आमे बर्तमान यहीपटू आसिलु तो आमर ये चर्चिल दीपक भाई बसते रेस्ट नौ आमको पुणी आहरी सियाड़े जबार अच्छे तो आमर चर्चिल भाई किसी कहना चाहते लोक मैंने आसला बेले कहते भालू भी अच्छी हाथी तो बहुत भय अच्छी किंतु तथापि आम मन को साहस करके जंगल भर पशिलु बास बास से दरकार आ दीपक भाई किसी कहे एत बाट आसिले जगह बहुत वर्थित थिला शांति लगुला शांति जगह किंतु आसला बेले तो कष्ट हुआनी कि चढ़ला रिटर्न कला बेले अवस्था बहुत खराब हो पूरा ठिया चढ़ा टिके बाट भी चढ़ी पार्नु कहना डेली तो आम ये किसी करनु बस कि जंगल भर जाऊनु दिन अधा बहुत थकी जाऊँ हौ बसनी चलो जीवा स्टार्ट करा पुणी लेट करना आम आहरी 2-3 जगह बुलियार अच्छी चलो बुलिया तो चलतु तो भाई मैंने आम बर्तमान आसी गर्जनखोल वाटरफॉल रु बाहर के आस सारूँ आउ भाई सेठी तो आम ट्रेकिंग कर जाइलु पाखापाखि तौक 2 किलोमीटर तौक ऊपर को आसला बेलू मैंने पेसेंस नाला ब्लॉक करने तो आम आगे आसलु भारी पाखापाखि एवं 10 किलोमीटर खंडे ड्राइव करके आस सारूँ तो यहाँ गोटे आम साइड से वाटरफॉल बही बही इे आसी झरणा साइड्रे तो यहाँ से वाटरफॉल आप देखो भ्यूटा देखो पूरा एकदम मस्त व्यू बर्तमान आम ददगड़ी वाटरफॉल भितर को माने जाऊँ आउ रास्ता तो टी ऑफ रोडिंग अच्छी किंतु सीनेरी बहुत बढ़िया अच्छी शिबू भाई आउ दीपक सान भाई जे छोट ता ना हूँ लिपू तो से 2 जन आमको वेट कर बाटे आम जाऊँ सान चिलिका आईटी आप सहित पुणी देखा आप वीडियो को देखु था मजा नि तो भाई मैंने आम ए पहुँची गलु आसिक सेकेंड चिलिका तो आप भ्यूटा देखिपे पानी माने सेठू स्टार्ट हो माने आखि पाऊनी एत बाट पानी
तो भाई मैंने अपन तो सांचिलिका तो देखी पारे वीडियो रे तो ये प्लेस टा बहुत भल लगे आप चारिपटे पानी अच्छी ये हूँ मचुद सान भाई लिपू पालहड़ा आड़े आसतु देखु बहुत सारा प्लेस अच्छी बहुत किसी कवर कराई आगे को आहरी बहुत किसी कवर कराहब। तो भाई मैंने आम बर्तमान अनुगुल बाहर आउ दीपक भाई से पालहड़ा पलैबे तो आम भावुँ ब्लॉगटा को ये एंड करदे आउ दीपक भाई को बाय बाय आ मु भी बैंगलोर पलैबी काली चल तुम भी शुभ विदाय भाई भाई देखा हुआ देखा भाई डिसेम्बर रे पुणी मुझे आसले पुणी देखा हो भाई रही जय जगन्नाथ साइनिंग आउट।